दोबारा बता के था खाने को मजो आ गयो भाई यार बजो आ गया मजो आ गयो कुकर आ गया इन जींद वाले एरिया में तो ओ भाई नारनौल तो पहली होटल है फौजी होटल है हरियाणा में तो होटल रोटी सब नीचे है पूरे तो आगे गंदगी है रोटी है ही नहीं है खाना खाना खाने का तो मजा देख फौजी उनकी होटल तो पर क्या है है खाना तो हर जगह मिलता है, थोड़ा टेस्ट का फर्क होता भाई है जी टेस्ट की बात नहीं है हम्म, पैसा लाकर मजो नहीं आवे कोई बात नहीं, आ जाएगा मजा मजो आ गयो अभी अच्छा मिल गया खाना भाई जी मजो आ गयो ने मो मजा आ गया मजो हाँ छोटे भाई ओके एकदम भाई बढ़िया बिल्कुल बढ़िया है एकदम बढ़िया खाना खिलाई बहुत बहुत धन्यवाद आपका राजस्थान के भाई है लाडले भाई बड़ी मेहरबानी भाई बहुत बहुत धन्यवाद है भैया का भाई ठीक है भाई राम राम जय श्री राम जय श्री राम जी।